काशी न्यूज चैनल, सच है तो बोलेगा। वाराणसी के कपसेठी थाना के धौकलगंज चौकी क्षेत्र के मधुमक्खियां गांव में खाना बनाते समय अचानक सिलेंडर में आग लग गई और तेज धमाके के साथ सिलेंडर ब्लास्ट हो गया। धमाका इतना तेज था कि 5 कमरों का पूरा घर पूरी तरह से जमींदोज हो गया। सहयोग अच्छा रहा कि धमाके के दौरान उस जगह पर कोई नहीं था, वरना बहुत बड़े हादसे का शिकार हो जाता। ओम प्रकाश तिवारी गांव में चाय पान की दुकान संचालित करते हैं। उनकी पत्नी बीना देवी की मौत काफी अरसे पहले हो गई थी और पुत्र दीपक तिवारी परिवार के साथ मुंबई रहता है। घर पर ये अकेले रहते हैं। दुकान बंद कर घर पहुंचे और खाना बनाने के लिए जैसे ही सिलेंडर ऑन कर चूल्हे में आग लगाई तो गैस का रिसाव हुआ और आग पकड़ ली। यह देख कर वह घर से बाहर निकल आए। इसके कुछ ही देर बाद सिलेंडर फट गया और 5 कमरे का पूरा मकान मलबे में तब्दील हो गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच में जुट गई। नमस्कार, डेढ़ काशी न्यूज में आप सभी का स्वागत है। आज दिखाएंगे किस तरह से एक सनसनी घटना हुई है। पुरी क्षेत्र के कपसेठी क्षेत्र के मधुमक्खियां गांव में मौजूद हूँ। यहाँ पे खाना बनाते समय गैस सिलेंडर फटने से उनका जो मकान था 2 कमरे ताश के पत्ते की तरह ढह गया। आप देख सकते हैं यह जो मकान इनका है 2 कमरा बना था। खाना बना रहे थे, उसी समय लगभग वहाँ पे 9 बजे सिलेंडर में आग लगी और पीड़ित ने काफ़ी बुझाना किया, लेकिन बुझा नहीं पाए। किसी तरह वो अपना जान बचाकर बाहर निकले और इनका जो पूरा मकान था 2 कमरे थे, ये ताश के पत्ते की तरह ढह गया। अब आइए इसको लेकर के हम यहाँ इनसे बात करते हैं। यहाँ के जो हैं उनसे जानते हैं क्या हुई है, क्या इनके नुकसान हुए हैं। ओम प्रकाश तिवारी, पुत्र ऋषि नारायण तिवारी, ग्राम मधुमक्खियां। तिवारी जी, किस तरह की घटना हुई है, कैसे घटना हुई है? सर ऐसा है, मैं खाना बना रहा था, सब रोटी बन गई थी, एक लास्ट रोटी बाकी थी। इसके बाद जो है गैस में आग पकड़ लिया और गैस धू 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 करके जलने लगा। तो मैं बुझाने की कोशिश किया, लेकिन जब मैं देखा कि अब मैं खुद झुलस जाऊंगा तो मैं घर के बाहर निकल गया, किसी तरह अपनी जान बचाया और मेरा दोनों कमरा ध्वस्त हो गया। सर, इसमें कितने का आपको नुकसान हुए होंगे? सर इसमें 5-7 हज़ार रुपया मेरा कैश था, मेरा सब डॉक्यूमेंट था, कपड़े थे, राशन था, 2 कुंटल चावल और 2 कुंटल गेहूं था। पूरा गृहस्थी का सामान टोटल था, एकदम टोटल, बर्तन तलक नहीं बचा है सर। और हमारे गांव के प्रधान जी थे, सारे लोग यहाँ पर जुटे, बचाव कार्य में जुटे। गांव के लोग थे, हमारे पास पड़ोस के लोग थे। धन्यवाद। इनका कहना है कि और घर के बाहर निकलते ही एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ, जिससे मेरा मकान में जो सारे सामान थे वो जलकर राख हो गए और मेरा जो मकान था ताश के पत्ते की तरह बिखर गया। इसके साथ ही यहाँ पे इनका कहना है कि लगभग 8 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। अभी तक कोई सक्षम अधिकारी यहाँ पे इनका कहना नहीं पहुँचे हैं। बचाव कार्य के लिए रात को पुलिस मौके पर मौजूद थी। के साथ कैमरामैन बट्टू सिंह के साथ चंद्रमोहन सिंह गोपाल, डेढ़ काशी, वाराणसी।